अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। हाय दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं अल्लाह के हुक्म से आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको खुश रखे। अल्लाह आपके काम में जो है तरक्की अता फरमाए और अल्लाह आपको हर क्षेत्र में कामयाबी अता फरमाए। दोस्तों, कान में आवाज़ आना, कान में सीटी सी बजना, कान में आवाज़ आती है नज़ले की वजह से आ जाती है या कुछ और अन्य कमी हो जाती है, कान की नस दब जाती है। कान में कैसी भी आवाज़ आ रही हो, सीटी सी बज रही हो, भारीपन हो, सुनाई नहीं दे रहा हो, उसके लिए हम आपको बहुत अच्छा एक फार्मूला बता रहे हैं। आप उसको इस्तेमाल कीजिएगा और उससे फ़ायदा उठाइएगा। और हाँ दोस्तों, हमारी जो वीडियो है आप देख रहे हैं इसे लाइक भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करवा देना अपने दोस्तों से। दोस्तों, इसमें क्या काम करना है, सबसे पहले आपको विष्टि एक दवा आती है 20 ग्राम लेनी, विष्टिन दुक वटी, विष्टिन दुक वटी लेनी आपको। चंद्रप्रभा वटी लेनी 20 ग्राम और सारीवादी वटी 10 ग्राम। यानी आपको विष्टुन दुक वटी 20 ग्राम, चंद्रप्रभा वटी 20 ग्राम और सारीवादी वटी ये आपको 10 ग्राम, यानी कि तीनों चीज़ें 50 ग्राम हो गई। और इसके आधे 10 ग्राम की 100 पूड़ियाँ बना लो आप और शहद के साथ सुबह शाम दे, इंशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट रहेगा। और साथ में आपको अश्वगंधा चूर्ण, वातरी चूर्ण दोनों 80-80 ग्राम ले आओ, दोनों को एक जगह मिला लो और आधा आधा चम्मच शहद में मिलाकर गर्म पानी से दें। यह भी आपको सुबह शाम देनी है। और जो पुड़िया देंगे आप उसको और इसको आधा घंटे का टाइम रख लो बीच में, आधे घंटे के बाद। और साथ में क्या काम करना आपको, एक तेल आता है वो कानों में भी डालना आपको, 3-4 बूंद उसकी सुबह शाम डाल लो। बिल्लावादी तेल, बिल्लावादी तेल आपको पंसारी की दुकान से मिल जाएगा। सब दवा आपको पंसारी की दुकान से मिल जाएगी आसानी से। आप इसको बनाइएगा और फ़ायदा उठाइएगा। बहुत से आदमी क्या सोचते हैं, जब कानों में आवाज़ आती है या भारीपन होता है, सीटी बजती है, औरतों के ज़्यादा होता है, वो मर्दों का भी हो जाता है। कुछ लोग तो इसको ओपरी पराई समझते हैं, झाड़ फूक के मतलब झाड़ करवाते हैं, इनका झाड़ फूक करवाते हैं, ताबीज़ वगैरह लेते हैं। तो उसके चक्कर में ना आओ आप। ये जो हमने दवा बताई इसे बनाओ, इंशाल्लाह कान में आवाज़ आना, सीटी बजना सब बंद हो जाएगा। आप इसको बनाइएगा और फ़ायदा उठाइएगा। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। अल्लाह हाफिज़।